तब भैया हमसे चल दिया काम पे। किशन भाई आगे आगे जाते हम पीछे पीछे। फिर यहाँ आवा तो JCB के चोंगा में माटी जम गिरा तो किशन भाई रम्बा छुड़ावत रहे। छुड़ावे के बाद सामान लदान। फिर देखा मनीष भाई इधर खड़ा रहे। हम कहा मनीष भाई ले चला डोजरिया सामान लदाई गई बा। ओकरे बाद मनीष भाई डोजर लेके चल दे। संदीप भाई पीछे में बैठा रहे। फिर यहाँ आवा संदीप भाई कहते अब किरानी तो पत्ता काटा दे है डोजरिया में बांध के ले चल DG के। फिर JCB में बांध के लेके चल दिया। फिर उधर संदीप भाई गेट बंद करे। संदीप भाई गेट बंद करे के बाद आए फिर बैठन चल दिया। फिर इधर पाइप के अंदर वेल्डिंग मराई लगा। फिर संदीप भाई लंच करके 1 बजे आराम करे लगे। संदीप भाई आराम करके सीधा DG चढ़े चल दिया रूम पे। आज मंगलवार रहा तो हमसे गए बाजारे से गए ले गया पनीर।